से, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी खड़क स्टीयरिंग में महसूस हो रही थी। चलते चलते आवाज़ आ रही थी, बुशों में चिमटों में आवाज़ आ रही थी। इस वजह से इसकी सारे सस्पेंशन खोला हमने, खोल के इसके देख सकते हैं इसका जंग लगा हुआ है रैक एंड में। देख सकते हैं इसकी कंघी भी किस तरह ऊपर नीचे हो रही है। इस सारा लोड कंघी के ऊपर होता है। चलते हुए गाड़ी का स्टीयरिंग खड़कने की वजह से आवाज़ आना, इसमें सब कुछ स्टीयरिंग चिमटे इंडिया में प्रॉब्लम आती है, जो कि गाड़ी को काफ़ी मसला करती है। इसके हम तसल्ली बख्श काम करते हैं। हमारे 40 साल का एक्सपीरियंस है। जिस किसी ने भी रब्ता करना हो वो हमारे पास गाड़ी ले आए, तसल्ली से चेक करा ले, काम करवा ले। आप देख सकते हैं रिपेयर होने के बाद ये हालत है इसकी। साफ़ सुथरे से धो के बाकायदा हम स्टीयरिंग पे डेट भी डालते हैं और 3 महीने की वारंटी भी देते हैं। आप देख सकते हैं हर काम आपको गारंटी वाला मिलेगा। जिस किसी ने भी रब्ता करना, हमारे प्रोफाइल पे नंबर मौजूद है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।